जय सिया राम दोस्तों। क्या हाल है सभी के। मेरा नाम शैलेश है और आजकल मैं अपने गांव में आया हूं। मेरे गांव का नाम जोगत है जो कि उत्तरकाशी ज़िले में आता है। आज गांव में मेरा पहला दिन है और आज हम अपने घर के आसपास और आंगन की सफाई करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।